हेलो गाइस, वेलकम टू क्यूट बेबी सुप्रा ब्लॉग। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ सर्दियों में बच्चों की मालिश के लिए गरम तेल। इसमें क्या क्या पड़ता है, अजवाइन है, लहसुन है, थोड़ा सा हींग डालेंगे और सरसों का तेल। ये जड़ी बूटी वाला अगर आप तेल बना लेंगे तो अपने बच्चों को मालिश करने में बहुत अच्छा होगा। सबसे पहले हम तेल डालते हैं, सरसों का तेल डालेंगे। आप शुद्ध सरसों का तेल डालिएगा। तो मैं थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ क्योंकि मैं पूरी सर्दी यही यूज करती हूँ अपने बच्चे के लिए। अगर आप भी यही यूज करेंगे तो आपको डॉक्टर के पास कभी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो थोड़ा सा इसको गर्म हो जाने दीजिए, तब इसमें हम अजवाइन, लहसुन और हींग डालेंगे। आप भी अपने बच्चों के लिए यही बनाइए क्योंकि ये बेस्ट है। अगर आप इसको यूज करेंगे ना तो आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मैंने तो यही यूज किया है। मेरी बेबी छोटी सी थी पिछली ठंडी में, तो मैंने एक टाइम के दोनों टाइम मैं यही यूज करती थी। और जैतून का भी तेल यूज करती थी, और भी यूज करिए, लेकिन बट एक टाइम आप इसे यूज करिए। जैसे नहलाने के बाद आप इसे यूज कर लीजिए ये तेल, या मॉर्निंग में जैसे आप बच्चे के तलवे में, हथेली में, सीने में खूब अच्छे से इसको लगा के थोड़ा सा हल्का सा गुनगुना करके आप इसको मालिश करेंगे तो आपके बच्चे को कभी भी सर्दी नहीं होगी, जुकाम नहीं होगा और उससे बहुत अच्छा होगा। तो आप भी इसे यूज करिएगा ये वाला। तो थोड़ा सा तेल हो जाए तो मैं इसमें अजवाइन डालती हूँ। सबसे पहले लहसुन डालिए क्योंकि अजवाइन तो जल्दी पक जाएगा, लहसुन पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो देखिए मैं तो ज़्यादा क्वांटिटी में ली हूँ। ये अजवाइन भी थोड़ा ज़्यादा है, लहसुन भी, क्योंकि मैं पूरी सर्दी यही यूज करूँगी। तो मैं बार बार नहीं बनाती हूँ, एक बार बना के एक बॉटल में रख लेती हूँ कंटेनर में, और इसे थोड़ा थोड़ा करके मैं यूज करूँ। तो सबसे पहले मैंने लहसुन डाला इसमें, ये देखिए थोड़ी थोड़ी देर से चलाते रहिए। ये तेल बेस्ट होता है, सर्दियों के लिए बेस्ट होता है। आप अपने छोटे बच्चे, 1 से 6 महीने के बच्चे के लिए, या उससे बड़े बच्चे, छोटे बड़े सबको यूज कर सकते हैं। छोटे क्या, बड़े लोग भी सर्दी हो तो उनके तलवे में, सीने में। अब मैं थोड़ा सा ये लहसुन लाल हो गया तो मैं अजवाइन डालूंगी। थोड़ा सा हींग डालूंगी। थोड़ा सा हींग डालिएगा, ज़्यादा नहीं। ये देखिए ये आपका हो गया है। तो आप जो है इसको जब ठंडा, आप गैस बंद कर दीजिए। जब ये ठंडा हो जाए इसे आप एक कंटेनर में छान के रख दीजिए, और पूरी सर्दी आप थोड़ा थोड़ा गुनगुना करके आप इसे लगाते रहिए। आपके बच्चे को कभी सर्दी नहीं होगी, जुकाम नहीं होगा। ओके, धन्यवाद, थैंक यू।